हम आपको गुड़ बनाने की मशीन के बारे में बताने वाले हैं। यह प्लांट आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगा। हमारा प्लांट भाप आधारित प्लांट है। हमारे प्लांट में अन्य मशीनों से बहुत अलग है। जैसे हमारे बॉयलर में बार बार पानी चढ़ाने की ज़रूरत नहीं होती है। हमारे बॉयलर में पानी चढ़ाने के लिए किसी प्रकार की मोटर पंप या टैंक की ज़रूरत नहीं होती। इसमें ईंधन और फ्यूल की बचत होती है। इसमें ईंधन के रूप में लकड़ी, कोयले, गोबर के उपले और बकास को सुखाकर इस्तेमाल कर सकते हैं। हमारे बॉयलर की खासियत यह है कि बॉयलर में